हेलो गाइस, वेलकम टू बच्चों के लिए आपका स्वागत है। तो आज मैं हूँ कृष्णलाल। तो आज आपको बच्चों के लिए स्वागत है। तो अभी मेरे घर पर कुछ बेल बजाया है, आप देख सकते हैं बेल बजाया है। तो देखते कौन है। यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, पर ये क्या, ये तो कुछ और ही है। वाह! तो गाइस देखो, अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कीजिएगा। तो देखते इसके अंदर क्या है। तो गेट बंद करते हैं, गेट बंद। तो ये आ गया हमारा, क्या नाम है इसका, रॉक क्राउलर रॉयल्स मटेरियल्स। देख सकते हैं 1.18 स्केल्स का है। ये आरसी कार है, सॉकर है, हाई स्ट्रेच है, सॉकर ओवरसाइज टायर। यहाँ पे उसका मैनुअल दिया हुआ है। वो यानी 3.7 वोल्ट की बैटरी से चलती है। यहाँ पे एक ऑन ऑफ बटन है, ये इसका रिमोट। चलिए इसको ओपन करते हैं। ये कौन फाड़ दिया भाई, थोड़ी इससे हम लोग कम नहीं है। चलिए इसको ओपन करते हैं। ये हो गई है ओपन। ये है इसका रिमोट, ये है इसका रिमोट, देख सकते हैं। ओ भाई, इसके अंदर तो बैटरी भी लगा हुआ है, ये देखिए। ये है कार, ये देखते, ये है आरसी रॉक क्राउलर। वो साइज टायर है, इसका पीए देखिए। चलिए इसको बाहर चला कर देखते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, मैं इसको, अगर आप चाहते हैं कि ये बाहर भी चलना चाहे मेरी गली में, तो आपको कमेंट करना है। अगर कमेंट आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, मैं कर दूंगा, मैं बाहर ले जाकर चलाऊंगा इसको। तो अभी के लिए टाटा, बाय बाय, गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।